मंत्रा फाउंडेशन के तरफ से एनवायरनमेंट क्विज प्रतियोगिता का आयोजन नेशनल लाइब्रेरी के भाषा भवन में किया गया था, जिसका उद्घाटन दीप प्रज्वलन करके किया गया। इस प्रतियोगिता में 9 स्कूल के बच्चों ने भाग लिया। कार्यक्रम में SM गुप्ता, नवल किशोर अरोरा, मायापति खेमका, कनक दुग्गर, रेखा जैन, नीतु कौर उपस्थित थी। I want to extend my heartiest thanks to all of the sponsors as well, and my best wishes to all the participants and their representatives for today's competition. Wish you all the best. Stay blessed. Thank you so much. From Madras Foundation, I am Pragya Junjunwala, National Coordinator for Programs in Madras Foundation, and this was conceptualized by the motivation of my own daughter, who kept standing and pestering everyone, पानी मत फेंको, आप लोग खाली ज्ञान देते हो, आप लोग खाली लेक्चर देते हो, but you don't follow. So ये बच्चे ही हम लोग को follow करवाएंगे, because अभी भी हम लोग जो elders होते हैं plastic की थैलियाँ लेके निकलते हैं, बच्चे जूट का bag लेके निकलते हैं, वही use करते हैं, and they are concerned about running ACs also. So the inspiration behind this entire sensitization of environment was my father and my daughter, and we really thought very very hard on this ki environment ke upar poster competitions hote hain, projects hote hain, but never we are doing anything to actually raise creativity inside a child's mind. And Mantras Foundation is all about empowering minds through knowledge and wisdom sharing. All the people who are here, it's an international organization. We have branches in UK, we have branches in US, Delhi, Pune, and soon 5 more branches are coming pan India. So whoever is attached in this, we all are like-minded people with the mind that ki agar hum log ko future society ko elevate karna hai, to it can only happen through knowledge, training, transferring of wisdom and transformation. So our mantra is simple: empower, elevate and evolve. And that is why we are here today, and we are seeing environment champions today. Yahan pe saruri environment champions, aur ab aap log ko wo baton, you are the torch bearers for all the society, kyunki ye akele ka kaam nahi hai. Environment hum log ko milke bachana hai. Prakriti hum log ko banayi, hum log prakriti ko kharab kar rahe hain. और फिर प्रकृति भी हम लोग को नष्ट कर देगी. ओनली दोज हु आर रेलेवेंट दे विल स्टे. जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेवलप हो रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विल आल्सो डिस्ट्रॉय ह्यूमन बीइंग्स. इफ दे फील दैट ह्यूमंस आर रेलेवेंट, देन दे विल कीप अस. सो सिमिलरली नाउ इट्स ऑन अस कि हम लोग भी अपनी प्रकृति माँ को बचाएं और उसके लिए कार्य करें. सो ओवर टू नाउ भास्कर दत्त सर, आवर क्विज मास्टर. एंड in absolute revelation, and all of you, a round of applause for the Mantras team, please, because they have been absolutely fabulous. Please clarify if my voice falters in a bit, because not been particularly well. Okay, teams, may the best teams win, but more importantly, it's more than the teams winning. All of you are already winners, having come here, having fought such a tight contest, and this, yes, there will be prizes for winners, for prizes for runners up, etc., but the ultimate prize that we are. Dr. Naval Kishore Arora, I am presently working as regional director in Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, posted at Salt Lake Sector 5 in Kolkata. Abhi jo aaj is program ne jo Mantras Foundation ne yahan pe National Library Kolkata mein कंडक्ट किया है, आज इन बच्चों 9-10 के स्कूल्स के बच्चों के लिए जो एनवायरमेंटल क्विज कंपटीशन के रूप में इन्होंने जो कंडक्ट किया है, वो एक बच्चों के लिए बहुत हेल्दी कंपटीशन होने जा रहा है. इसमें बच्चों ने अपनी बहुत ही मेहनत की हुई है, और कलकत्ता के डिफरेंट स्कूल्स से बच्चे, CBSE स्कूल से और डिफरेंट बोर्ड से वो यहाँ पे प्रेजेंट हैं, और मंत्रास फाउंडेशन वो इस दिशा में सामाजिक कार्यों में
एजुकेशन के क्षेत्र में, स्किल के क्षेत्र में, वोकेशनल एजुकेशन के क्षेत्र में बहुत बड़ा समाज के लिए कार्य कर रहा है। इसके स्पेशली जो मेंटर हैं मैडम प्रज्ञा झुंझुनूवाला और मिस्टर टंडन, वो एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं। और इस कार्यक्रम से जो आज एक एनवायरमेंटल क्विज कंपटीशन हो रहा है, उसमें ये बच्चे अपनी प्रतिभा बहुत अच्छे तरीके से वो प्रदर्शन करेंगे और इनको यहाँ पे इस फाउंडेशन की तरफ से, मंत्रास फाउंडेशन की तरफ से इनको विनर्स को इनको पुरस्कृत भी किया जाएगा, जो कि इन बच्चों का एक हौसला बढ़ाएगा ताकि अपने आने वाले भविष्य में वो एक सक्सेसफुल देश के लिए नागरिक बनेंगे। और मैं आशा करता हूँ कि ऐसी स्पर्धा से ये बच्चे जब अपने घर जाएंगे तो इस फाउंडेशन के बारे में बताएंगे, तो और उनके पेरेंट्स जो रिलेटिव्स आने बाकी अन्य समाज के लोग इससे प्रेरित होंगे और इस फाउंडेशन से जुड़ेंगे और इससे हमारा समाज का और देश की उन्नति होगी। धन्यवाद। ठीक है, रीजन में पोस्टेड हूँ स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योर के क्षेत्र में। यहाँ पे सरकार का बहुत बड़ा रुझान है। यहाँ पे हमारे पास रीजनल डायरेक्टरेट स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योर क्षेत्र में हमारा जो बहुत ही अपना इंडिपेंडेंट कार्यालय है सेक्टर 5 सॉल्ट लेक में, वहाँ पे हमारे पास NSTI नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट वुमेन विंग है, जिसमें कि हमारे डिफरेंट इनकी ट्रेड्स वो चलती हैं। गर्ल्स स्टूडेंट्स के लिए वुमेन भी उसमें, वो 10th पास स्टूडेंट्स आगे वो किसी भी एज की हो सकती हैं, उनको डिफरेंट हमारी ट्रेड्स हैं, फैशन टेक्नोलॉजी, कॉस्मेटोलॉजी, देन ड्रेस मेकिंग, देन इनका कॉपा कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग एप्लीकेशन। तो इसमें ये बच्चे हमारे इस इंस्टीट्यूट में, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओन्ड ये संस्थान है, इसमें बच्चों की ऑलमोस्ट फ्री शिक्षा होती है जो गर्ल्स कैंडिडेट्स की होती है। और कुछ मीनिंग ये बोर्डिंग भी है यहाँ पे, हॉस्टल और बहुत बड़ी बिल्डिंग है वो, तो यहाँ पे हमारे पास 4 एकड़ में वो मौजूद है। इनका बच्चों का रहने का भव्य हॉस्टल है और बहुत ही जो लैब्स हैं, लेबोरेटरीज और वर्कशॉप, बहुत स्टूडियोज वो बहुत वेल इक्विप्ड हैं, जिसमें कि बहुत उच्च स्तर की ये बच्चे हैंड्स ऑन ट्रेनिंग और जो है जॉब्स के लिए ये यहाँ पे इनको तैयार किया जाता है। और इंडस्ट्रीज एंटरप्रेन्योर्स, जिसमें कि मंत्रास फाउंडेशन भी एक है, उनका भी बहुत बड़ा योगदान है, वो भी बच्चों को प्लेस करने में मदद करता है। और एक हमारा इसी का स्किल डेवलपमेंट का दूसरा जो इंस्टीट्यूट है वो दासनगर में है, नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, वो बच्चों के लिए है। उसमें हमारे कन्वेंशनल ट्रेड्स का बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है, डिफरेंट 12 ट्रेड्स हैं और उसमें बहुत ही लेवल